हेलो, आई एम विशाल जोयाल मिर्ची। आज हम मिर्ची के बारे में सीखेंगे। हाँ, यानी ये मिर्ची है। हाँ। और इसे क्यों मिर्ची कहते हैं वो बोलते हैं। हाँ। ये देखिए, ये व्हाइट वाला जो अंदर होता है ना, ये वाली, हाँ। उससे हमें बहुत तीखा लगता है, इसके लिए हम उसे हरी मिर्च कहते हैं हिंदी में। और हम लोग अगर ये खाते हैं तो ये साइड से खाते हैं। हाँ, क्यों कोई उधर से नहीं खा सकता? खा सकते हैं, जो लेफ्ट है वो खाते हैं। हाँ। और जो राइट है वो खाते हैं। और जिसको ये व्हाइट वाला जब भी जोर से दबाया जाता है तो यहाँ पे बहुत जलता है। यहाँ पे देखिए, जैसे कि मेरे पे जल रहा है। हाँ। और देखिए अब ये क्या खाता। हाँ हाँ, चल चल जूम से सुना आवाज, कैसा लगा? तीखा लगा? चॉकलेट। जल्दी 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 जल्दी। अरे खुलना। हाँ चल, एक बात पूछने का पूछू? आप कितना हेलो विशाख, एक बात पूछू? तू इतना टाइम तक एक्टिंग कर रहा था कि सच में तीखा लगा? सच्ची। और इसी वजह से कोई कोई लोग मिर्ची अच्छे नहीं लगते। हाँ। जैसे इसको नहीं लगता था दूसरी बार मिर्ची खाया। अरे बंद कर दिया, बंद कर दिया, बंद कर दिया। बहुत खराब तीखा लगा साले। देख तो कितना खाया। मैंने तो पूरा एक बार में चबा लिया। घुसा दे, नहीं खाना है मेरे मुंह में। पानी बोलना तो कभी चलो। पानी किधर है? पानी किधर है? हाँ बहुत सारा। अरे बहुत सारा साला, ये देख नीचे इधर। थम्स अप। अरे देख। अरे को दिखाई नहीं दे रहा है, इधर है, इस साइड है। बोल। नहीं चलेगा। मजा आई? और एक बार करने का है? बहुत ही कड़क था ये, इसलिए हमें मिर्ची कभी नहीं पीना मांगता है। मिर्ची पीता है तू? कभी नहीं खाना मांगता है। सॉरी। अभी मैं बड़े भी नहीं। और एक बार करेगा? नहीं। सुन बस अभी, और ये इसके बाद जो करेगा वो बराबर, तभी मैं रिकॉर्ड का बटन दबा दूंगा। सच में पी रहा है ना? मिर्ची सच में खाया था क्या?